भागना मत ना भगाना। उधर साइड मोड़िए ना। जल्दी दौड़ाओ यार। अरे मोड़ो। दौड़ा दीजिए, आप तो दौड़ा लेते हैं। मैं इस बार दौड़ूंगा, पक्का दौड़ूंगा। सच में दौड़ा। थोड़ा सा ढीला छोड़ दीजिए। मैं रोकूंगा, मैं इशारा दूंगा, चल चल। सच में दौड़ेगा, पक्का होगा। चल। अरे यार टाइट पकड़े रहो और इशारा दो ना, मारो ना पैर से। चलो आ जाओ, चेयर लेके आना एक जन कोई। चलो जरा चेयर ले लो। अरे मुझे भी करने दे। चेयर उठाओ पहले। हाँ कौन? क्या यांश? और सबकी हो चुकी थी। अरे उसके पेट में पैर तो मारिए। दौड़ाइए। अरे दादा हैदराबाद से वो 8 तक ही है। वो भी हर जगह 8 तक है। वहाँ भी ऐसे चलता। पैर मारिए ना उसके उसमें। कभी दे दो। अच्छा नाटक में करना मम्मी का है। क्या मम्मी का?